रामदलम संगठन ने उठाई बैरसिया की आवाज। रामादलम हिंदू संगठन ने बैरसिया की कन्याशाला में चल रहे मध्याह्न भोजन स्वयं सहायता के खिलाफ मोर्चा खोला है। हिंदू संगठनों का मानना है कि कन्याशाला में महालक्ष्मी के नाम से हिंदू देवी देवताओं के नाम से मध्याह्न भोजन स्वयं सहायता समूह चलाया जा रहा है, जबकि इस समूह को संचालित करने वाला एक मुस्लिम समुदाय के लोग हैं। इसको लेकर बैरसिया के हिंदू समाज में नाराजगी देखी जा रही है। जब पूरा मामला हिंदू लोगों ने रामादलम के संस्थापक एडवोकेट योगेश शर्मा को बताया। जानकारी को संज्ञान में लेकर योगेश शर्मा ने समाज को साथ लेकर रामादलम संगठन के कार्यकर्ताओं के साथ बीआरसी को ज्ञापन सौंपा। मौके पर मौजूद रहे योगेश शर्मा, रामादलम संगठन के संस्थापक एडवोकेट मनोज वास्तव, जनक सिंह, दिनेश साहू, मुकेश बैरागी व शंकर सिंह सोलंकी आदि कार्यकर्ता उपस्थित रहे। शासकीय कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में महालक्ष्मी मध्याह्न भोजन के नाम से कुछ समाज विशेष के लोग, बल्कि समाज विशेष से क्या बल्कि मुस्लिम वर्ग के लोग के युवक महालक्ष्मी के नाम से मध्याह्न भोजन का कार्य कर रहे हैं। और आज के वर्तमान में आप देख भी रहे हैं कि किस प्रकार वो खाने में थूक और किस प्रकार गंदगी मिला रहे हैं, और वे नाम महालक्ष्मी, जबकि उनका किसी भी प्रकार से हिंदू धर्म से कोई संबंध नहीं है जो लोग उस संस्था को संचालित करते हैं। इसलिए हमने आज बीआरसी महोदय को शिकायत की है कि तत्काल प्रभाव से व्यक्ति के खिलाफ और इसी संस्था के खिलाफ जानकारी लेकर उसकी जांच करके उनको कार्य मुक्त करना चाहिए। अगर इस प्रकार के कार्य में अगर किसी प्रकार की अप्रिय घटना घटती है, जैसे आजकल देश में घट रही है, तो इसका सारा जिम्मेदार प्रशासन होगा। और हमने तत्काल मांग करी है कि उसके पास से इस प्रकार का कार्य, क्योंकि वहाँ हमारे घर की बच्ची हैं, छोटी छोटी बच्चियों को वहाँ खाना खिलाया जाता है, और इन लोगों पर बिल्कुल विश्वास नहीं है जो अपना नाम बदल के, अपना धर्म बदल के और हिंदू देवी देवताओं के नाम पर मध्याह्न भोजन का कार्यक्रम करके और कार्य करने वाले दूसरे लोग हैं। इसलिए ऐसी संस्था को तत्काल प्रभाव से हटाना चाहिए। आगामी समय में ऐसी सभी राज्य सरकारें योजनाएं चलाएं, इसको लेकर भी आप कुछ कहना चाहेंगे क्या? राज्य सरकार की जो योजना है, हम उनके बारे में भी सिर्फ एक चीज़ कहना चाहेंगे कि जो लोग जिस धर्म से हैं वो उसी धर्म के देवी देवताओं के नामों का इस्तेमाल करें, क्योंकि इन लोगों का एजेंडा सीधा सीधा हिंदू धर्म और सनातन धर्म को कहीं ना कहीं अपमान करने का है, और कहीं अपने छिपे हुए एजेंडों पे, क्योंकि इन्होंने हिंदू देवी देवताओं के नाम रखकर इन मुस्लिम लोगों ने ये कार्य पाया है। ये इनकी निश्चित तौर पे इनके मन में छिपी हुई किसी प्रकार की मंशा को, जो गलत मंशा है, उसको उजागर करने के लिए यही प्रमाणित काफ़ी है।